सो इलेक्ट्रॉनिक सेकेंड ईयर लाइक स्टूडेंट लास्ट वी हैव कम्प्लीटेड द टी सेक्शंस इलेक्ट्रिकल नेटवर्क इलेक्ट्रिकल पैरामीटर्स लाइक कैरेक्टरिस्टिक्स इम्पिडेंस जेड नॉट जेड एस सी जेड ओ सी शॉर्ट सर्किट इम्पिडेंस एंड योर ओपन सर्किट इम्पिडेंस एंड वी हैव फाइंड आउट द रिलेशन बिटवीन योर रिलेशन बिटवीन द डिफरेंट टाइप ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स इम्पिडेंस जेड नॉट एंड जेड नोड जेड एस सी जेड ओ सी ऑल दिस वी हैव फाइंड आउट द रिलेशन बिटवीन अमंग ऑल द पैरामीटर्स तो सिमिलरली वी हैव फाइंड आउट द रिलेशन फॉर द पाई नेटवर्क ऑल्सो बिकॉज इन दिस सिमेट्रिकल नेटवर्क वी आर डिस्कसिंग अबाउट द टी नेटवर्क एंड अनदर इज योर पाई नेटवर्क In a T network, we have find out the all characteristics impedance like characteristics impedance, short circuit impedance, open circuit impedance, and propagation constant. So similarly, we have to find out for the pi network, where we have already derived the formula for the characteristics impedance for pi network. We have already find out. Similarly, ZSC and ZOC. We also have covered. And we have find out when we have find out the relation between the ZSC and ZOC. When we have multiplied this, then we have assume it as ZO pi. ZO pi. Z O pi where you will find out this. This was the similar as we you have find out for the Z T. This was the same for either it was the Z S C Z O C. Z O T terminal. These were all are the same. Getting my point? ZSC and ZOC. Similarly for ZO pi would be equal to your ZSC and your ZOC. So you can say either it is a pi section or it is a T section. The relation between the same, the formula for the same for a T network and for the pi network. So firstly, without any delay, we will found the relation where I have stopped and I said to you that you will attempt this derivation. So I am just figuring out this propagation constant in a much more in a much in a very much a short way. I am using here the shortcut method I am using. Propagation constant for what? For pi network. Okay, and you are propagation constant you are showing by this gamma, right? So pi network ke liye first of all we have to draw the pi network. You know, for the pi network, the shunt arm are the equal for the pi network, and in a T network, the series arms are equal, right? This is your characteristics impedance Z input is equal to your characteristics impedance Z node. This one is your source, that is ES, right? Again, you have terminated this because these are the symmetrical network. So, as was the characteristics impedance at the input terminal, same would be have for a output terminal. So, it would be again Z node. You can terminate by the Z node. You know very well.
So this was the ER, receiver and voltage, and that is for source and voltage. ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स इम्पिडेंस की वोल्टेज भी मैंने यहाँ पे क्या मानी है, वी नोड ही मानी है. जैसे यहाँ जेड नोड मानी है, ऐसे यहाँ वी नोड मानी है. ठीक है, इसको मैं ई नोड कह रही हूँ यहाँ पे. ठीक है, यहाँ पे जो करंट्स हैं आपकी, दैट इज योर करंट्स, आई एस, दैट इज योर करंट, एंड एट आउटपुट दैट इज आई आर, राइट. दिस वन इज योर लोड, राइट. नाउ यू कैन इजीली कैन सी दिस वन इज योर पाई नेटवर्क. दिस इज अ कैरेक्टरिस्टिक्स इम्पिडेंस, दैट इज अ कैरेक्टरिस्टिक्स इम्पिडेंस बिकॉज इट इज द सिमेट्रिकल नेटवर्क, एंड दिस इज योर वोल्टेज सोर्स, राइट. सो यू नोज वेरी वेल इफ दीज आर द टू करंट आई एस एंड आई आर. तो नाउ वी विल सिंपली सॉल्व दिस फॉर द प्रोपोगेशन कॉन्स्टेंट. यू नो दैट आई एस अपॉन आई आर इज इक्वल्स टू ई एस अपॉन ई आर. रेशो ऑफ द करंट या रेशो ऑफ द वोल्टेज इज नोन एज प्रोपोगेशन कॉन्स्टेंट, वेयर गामा इज अ प्रोपोगेशन कॉन्स्टेंट. ठीक है, गामा क्या है आपका, प्रोपोगेशन कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंट. ठीक है बच्चों, ये मैं यहाँ पे एक बहुत ही शॉर्टकट मेथड यूज़ कर रही हूँ. मैं सिंपली यहाँ पे पोटेंशियल डिवाइडर मेथड को यूज़ कर रही हूँ. ठीक है, पोटेंशियल डिवाइडर मेथड क्या कहता है कि अगर आपकी एक इनपुट है और एक आपके आउटपुट, और आपकी पोटेंशियल कहीं से डिवाइड हो रही है, यार वन है, मैं समझा देती हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना रहे. ठीक है, यहाँ पे आपकी पोटेंशियल डिवाइड हो रही है. ठीक है, तो आपको वी इनपुट, तो आपने वी इनपुट आपकी इनपुट वोल्टेज हो गई, वी आउटपुट आपकी आउटपुट वोल्टेज हो गई यहाँ पे. तो वी आउट बराबर क्या होता है, वी इनपुट आर टू डिवाइड बाई आर वन प्लस आर टू. ये मैंने आपको थेवेनिन थ्योरम में भी समझाया है. ठीक है, तो आप इसको सिंपली समझ लीजिए. तो मैं इसको यहाँ पे यही यूज़ कर रही हूँ इसका. तो देखिएगा ज़रा, बाई यूजिंग पोटेंशियल डिवाइडर मैथड. ठीक है, पोटेंशियल डिवाइडर मैथड को आप यहाँ क्या कर रहे हो, सर्किट में यूज़ कर रहे हो. तो ये आपको सिंपली यूज सॉल्व हो जाएगा. आउटपुट वोल्टेज क्या है, ई आर, इनपुट वोल्टेज ई एस, जैसे यहाँ पे किया आर टू, आई आर आपकी इसमें आ रही है ना, ई आर इसमें आ रही है आपकी. तो ये पूरा एक सर्किट हो गया. तो क्या हो जाएगी आपकी वैल्यू, ये रही किस में है, पैरेलल में, जैसे यहाँ पे आर टू था ना, ऐसे ये दोनों है, ये पूरा सर्किट आर टू है. तो ये क्या हो जाएगा, ये दोनों किस में है, पैरेलल में है. तो क्या हो जाएगा, टू जेड टू पैरेलल ऑफ जेड नोड. ठीक है, डिवाइड बाय आर वन प्लस आर टू. अब इसमें आर वन क्या बचा आपका, आर वन आपका क्या बचा है, दिस वन. ठीक है, तो क्या हो जाएगी आपकी वैल्यू, जेड वन प्लस जेड वन, आर वन प्लस आर टू है ना, तो आर टू तो ये वाला है और आर वन ये वाला है. तो जेड वन प्लस टू जेड टू पैरेलल ऑफ जेड नोड. समझ आ रही मेरी बात, ये आपका सर्किट हो गया. ठीक है, तो जैसे ही आप इसको सॉल्व करोगे बच्चों, तो ये आ जाएगा ई एस, ठीक है, टू जेड टू जेड नोड डिवाइड बाय टू जेड टू प्लस जेड नोड डिवाइड बाय जेड वन प्लस टू जेड टू जेड नोड डिवाइड बाय टू जेड टू प्लस जेड नोड, राइट. तो इसको ज़रा और ज़रा सॉल्व कर लेते हैं हम फटाफट. तो अब जो ये सॉल्व करके आप लोगों का आएगा वो ई आर बराबर ई एस, ये टू जेड टू, मतलब आपने से उसको ब्रैकेट्स को ओपन किया. ठीक है, उसके बाद में ई एस अपॉन ई आर, जैसे आप करोगे ये इधर चला जाएगा, रिवर्स में हो जाएगा, ई एस अपॉन ई आर ये ऊपर चला जाएगा, ये आपकी वैल्यू बचेगी ई एस अपॉन ई आर. और ये क्या है आपका, जेड वन अपॉन, यहाँ से टू जेड टू जेड नोड, इसके सबके डिनोमिनेटर में कट कटा के आपकी वैल्यू आएगी. जेड वन अपॉन जेड नोड जो है वो कैरेक्टरिस्टिक्स इम्पिडेंस किसके निकाल रहे हैं, पाई के लिए, तो मैंने यहाँ पे सिर्फ पाई लिखा है. ठीक है, प्लस जेड वन अपॉन टू जेड टू प्लस वन. ठीक है, अगर इसको आप सिक्वेंशियल ऑर्डर में लिखें तो क्या आएगा, वन प्लस जेड वन अपॉन टू जेड टू प्लस जेड वन अपॉन जेड नोड पाई. तो हमारा जो बेसिकली टी नेटवर्क के लिए था, तो वो भी तो यही था,
हमने टी नेटवर्क के लिए क्या निकाला था? नहीं, पीछे जब टी नेटवर्क के लिए किया था तो हमने क्या किया था, ई की पावर गामा निकाला था और ई की पावर माइनस गामा निकाला था, फिर उन दोनों को ऐड करके डिवाइड बाय टू कर दिया था, ठीक है। तो आपकी वैल्यू क्या आ रही थी? आपकी वैल्यू यही वाली आ रही थी, वन प्लस जेड वन अपॉन टू जेड टू। तो यहाँ पर जो मैंने निकाला है, यहाँ पर भी यही आ रहा है, वन प्लस जेड वन अपॉन जेड टू। तो ये किसके, वो कॉस हाइपरबोलिक गामा के बराबर था। जब आपने ई की पावर गामा प्लस ई की पावर माइनस गामा को क्या किया था, जोड़ा था, ई की पावर गामा और ई की पावर माइनस गामा को, तो आपका क्या आ रहा था, कोस हाइपरबोलिक गामा आ रहा था, वही हमारे काम की चीज़ थी। तो मैंने क्या बताया था कि प्रोपोगेशन कॉन्स्टेंट के लिए हमें क्या चाहिए, कोस हाइपरबोलिक गामा के टर्म्स में चाहिए। तो वहाँ पर कोस हाइपरबोलिक गामा आपका आया था वन प्लस जेड वन अपॉन टू जेड टू। तो यहाँ पर भी यही आ रहा है, कोस हाइपरबोलिक गामा यानी ये वाले टर्म्स आपकी क्या हो गई, ये तो आपका हो गया, ठीक है, वन प्लस जेड वन अपॉन टू जेड टू, ठीक है। ये आपके क्या आ गया, टी सेक्शन की आपकी के लिए क्या आ गया, आपका डेरिवेशन आ गई, आपका एक एक्सप्रेशन आ गई, ठीक है। ये इतना शॉर्ट में बिल्कुल बिल्कुल सही है। आप जस्ट लॉन्ग कट मेथड से जाओ, ये से जाओ, आपको कोई इसमें इट डजेंट मेक इट एनी डिफरेंस, ठीक है बच्चों। तो अब हमारा इससे रिजल्ट ये निकल के आ रहा है कि चाहे तो आपका टी नेटवर्क के लिए हो और चाहे आपका पाई नेटवर्क के लिए हो, सॉरी टी नेटवर्क के लिए हो चाहे आपका पाई नेटवर्क के लिए हो, ठीक है। तो जो प्रोपोगेशन कॉन्स्टेंट के लिए, जो टी नेटवर्क के लिए और पाई नेटवर्क के लिए जो आपकी एक्सप्रेशन आ रही है, ये आपकी क्या आ रही है, बराबर आ रही है, ठीक है। क्योंकि दोनों में क्या आ रही है, कॉस हाइपरबोलिक गामा की जो वैल्यू है वो क्या आ रही है बच्चों, वन प्लस जेड वन अपॉन टू जेड टू, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि यानी आपका सिमेट्रिकल टी हो या पाई हो, प्रोपोगेशन कांस्टेंट क्या रहता है आपका, क्या रहता है, इक्वल रहता है, मतलब गामा जो है आपका इक्वल रहेगा, आइदर इट इज़ अ टी और ये क्या हो आपका पाई नेटवर्क हो, ठीक है। तो ये एक आपकी इक्वेशन निकल के आ गई। आपसे वो कहता है कि गामा टी डिराइव द इक्वेशन गामा टी इक्वल टू गामा पाई, या प्रूव इट गामा टी इक्वल टू गामा पाई, देन यू कैन डिराइव द पाई नेटवर्क एंड टी नेटवर्क, उनकी दोनों की वैल्यू बराबर निकाल के कोस हाइपरबोलिक गामा निकाल दी, इसको शॉर्ट में निकाल दीजिए, इसको लॉन्ग में निकाल दीजिए, ठीक है बच्चों। तो जो नेक्स्ट है हमारा, और जो इसके अंदर लास्ट बचता है सिमेट्रिकल नेटवर्क में, द रिलेशन बिटवीन, इसमें जो लास्ट है आपका रिलेशन बिटवीन जेड ओ पाई एंड जेड ओ टी, मतलब टी नेटवर्क और पाई नेटवर्क की कैरेक्टरिस्टिक इम्पिडेंस के बीच में रिलेशन। तो वी नो दिस वेरी वेल के जेड ओ पाई अभी हमने जस्ट अभी निकाला है, जेड वन जेड टू डिवाइड बाय वन प्लस जेड वन अपॉन फोर जेड टू। वॉट इज जेड ओ टी, दैट इज योर अंडर रूट ऑफ जेड वन स्क्वायर बाय फोर प्लस जेड वन जेड टू। इफ यू मल्टीप्लाई दिस फर्स्ट इक्वेशन विद दिस सेकेंड इक्वेशन देन यू विल गेट इट जेड ओ पाई मल्टीप्लाई बाय जेड ओ टी, राइट। सो यू विल गेट इट लाइक दिस, जेड वन जेड टू वन प्लस जेड वन अपॉन फोर जेड टू मल्टीप्लाई बाय जेड वन स्क्वायर बाय फोर प्लस जेड वन जेड टू, राइट। तो वन यू विल मल्टीप्लाई ऑल दिस देन यू विल गेट इट फोर। तो इसमें आपका आ जाएगा ये जेड वन जेड टू, तो आप यहीं रहने दीजिए, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका, इसको देख लीजिए पहले, जेड वन स्क्वायर प्लस फोर जेड वन जेड टू डिवाइड बाय फोर, ठीक है। ये तो ये वाला आ गया, और इसका क्या आ जाएगा, जेड वन प्लस फोर जेड टू, ठीक है, जेड वन प्लस फोर जेड टू, और ये फोर जेड टू ऊपर चला जाएगा, ठीक है। क्या जाएगी आपकी वैल्यू, फोर जेड वन और जेड टू वहाँ पहले से ही एक और, तो क्या जाएगा जेड टू का स्क्वायर, ठीक है। तो नीचे क्या बचा आपका, आपका नीचे बचा है जेड वन प्लस फोर जेड टू, ठीक है। आ रही मेरी बात समझ, क्योंकि ना जेड वन स्क्वायर प्लस फोर जेड वन जेड टू, ठीक है बच्चों, जेड वन स्क्वायर प्लस फोर जेड वन जेड टू डिवाइड बाय जेड वन प्लस फोर जेड टू एंड दिस फोर विड बी कैंसिल विद दिस फोर,
ठीक है, देन वॉट विल यू वॉट आर यू गेटिंग ओवर दर, यू आर गेटिंग जेड ओ पाई मल्टीप्लाई बाय जेड ओ टी एंड यू विल गेट इट हेयर इफ यू विल जेड वन, इफ यू विल टेक द कॉमन ऑफ जेड वन फैक्टर ओवर हेयर देन यू विल गेट इट जेड वन प्लस फोर जेड टू डिवाइड बाय जेड वन प्लस फोर जेड टू विच इज ऑलरेडी इन अ डिनोमिनेटर एंड दैट इज क्या आ जाएगा जेड वन जेड टू स्क्वायर स्टिल रिमेनिंग ओवर दर, तो ये हो जाएगा जेड ओ पाई मल्टीप्लाई बाय जेड ओ टी जेड वन स्क्वायर जेड टू स्क्वायर दैट मीन्स जेड वन जेड टू दैट मीन्स दिस विल बी द रिलेशन. ठीक है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट रिलेशन. ठीक है, अगर आप पाई और टी नेटवर्क की कैरेक्टरिस्टिक्स इम्पिडेंस को क्या करते हो मल्टीप्लाई करते हो तो देन व्हाट विल यू विल गेट दैट इज जेड वन.